व्हाट्सअप गाइस, वेलकम टू न्यूज़ वेव। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो फटाफट जाकर सब्सक्राइब कर दीजिए बिकॉज मैं डेली न्यूज़ लाता रहता हूँ पूरे यूट्यूब वर्ल्ड से। गाइस आज मैं सबसे पहले बात करने वाला हूँ कैरीमिनाटी के बारे में। सो मैंने पहले कवर किया था कि कैरीमिनाटी अपनी न्यू वीडियो इस महीने यानी कि दिसंबर में लेके आने वाले हैं। सो आज इसके ऊपर उन्होंने न्यू अपडेट देते हुए ये कहा कि इट रियली ब्रेक्स माई हार्ट टू से इट बट आई ओन अप टू इट, मे बी आई शुड हैव सीन दिस कमिंग, एनीवे आई एम रियली सॉरी फॉर रूइनिंग दिसंबर। ओके, तो जो सरप्राइज था वो ये था कि मैं एक एनिमेशन लेके आ रहा हूँ, एनिमेशन बिट 2-3 मिनट का, जिसके अंदर रास्टिंग होगी थोड़ी सी, बट फक हो गया, वो दिसंबर में नहीं आ पाएगा। देखो, गाली दोगे तो अच्छी देना ताकि सुनने में मजा भी आए। मुझे ऐसे साइबर पंक वाली फीलिंग आ रही है, बहुत ही डिले होता ही चला जा रहा हूं मैं, सॉरी, मतलब डोपामिन कॉक ब्लॉक हो गया फिर से। चलिए नेक्स्ट स्टोरी पे चलते हैं। फ्रेंड्स आज एल्विश यादव ने भी अपनी न्यू वीडियो के ऊपर अपडेट देते हुए ये कहा कि मेन चैनल पे बहुत जल्द आने वाली है वीडियो। सो गाइस लेट्स सी एल्विश यादव की न्यू वीडियो कब तक आती है। लेट्स वेट टिल देन एंड जंप टू नेक्स्ट न्यूज़। गाइस रिसेंटली दी S2 लाइव रिएक्शन चैनल ने हर्ष बेनीवाल की लेटेस्ट वीडियो हाईजैक पे रिएक्शन दिया एंड हर्ष बेनीवाल ने उनके रिएक्शन को अपने इंस्टा स्टोरी में शेयर किया है। लेट्स चेक इट आउट। So yeah boss, thank you for that as well. Thank you for spreading smiles and thank you for teaching us a lot of things through your video. So hats off Harsh Beniwal and team. Another video smashed out of the park. Every video is just getting better and better and I just cannot come yaar, I am so glad with this production value. They are just so happy. This can like easily be sold like as a funny Short movie on film, OTT. yeah. OTT पे आराम से जाएगा यार. Is all like so well made यार. Very nice boss, very nice. देन हर्ष बेनीवाल की इस इंस्टा स्टोरी पर दी S2 लाइव ने रिएक्ट करते हुए ये कहा कि Hey boys, this just made our day. Boss, Harsh Beniwal, thank you so much. लेट्स जंप टू नेक्स्ट न्यूज़। गाइस मैं बात करने वाला हूँ साउथ कोरियन सेंसेशन के पॉप गर्ल ग्रुप ब्लैकपिंक के बारे में। सो 27 दिसंबर को एक्सक्लूसिवली ब्लैकपिंक के यूट्यूब चैनल पे उनका लाइव स्ट्रीम कॉन्सर्ट आने वाला है एंड इस लाइव स्ट्रीम कॉन्सर्ट का ट्रेलर यूट्यूब म्यूजिक ने खुद अपनी इंस्टा स्टोरी में शेयर किया है। लेट्स चेक इट आउट। सो गाइस ये लाइव स्ट्रीम कॉन्सर्ट मेंबर्स ओनली होने वाला है एंड इफ यू वांट टू ज्वाइन, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप जाके ज्वाइन कर सकते हैं। एंड लाइव स्ट्रीम होगा 27 दिसंबर 2 PM कोरियन स्टैंडर्ड टाइम, दैट मींस इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के हिसाब से 28 दिसंबर 10:30 AM पे लाइव होगा। एंड ब्लैकपिंक की तरफ से वन मोर अपडेट ये आ रही है कि रिसेंटली उन्होंने अपने चैनल पे 50 मिलियन सब्सक्राइबर्स कंप्लीट कर लिए थे एंड करंटली वर्ल्ड में सिर्फ 2 यूट्यूब चैनल है जिनको 50 मिलियन पे कस्टमाइज्ड प्ले बटन मिला है। फर्स्ट ऑफ ऑल प्यूडीपाई जिनको कस्टमाइज्ड रूबी प्ले बटन मिला था एंड सेकंडली टी सीरीज जब उन्होंने 50 मिलियन सब्सक्राइबर्स कंप्लीट किए थे। एंड नाउ ब्लैकपिंक वर्ल्ड का 3rd यूट्यूब चैनल बनने वाला है जिसको 50 मिलियन पे कस्टमाइज्ड प्ले बटन मिला है। एंड आप लोग देख सकते हैं ये प्ले बटन ब्लैक एंड पिंक इन कलर है एंड इस कस्टमाइज्ड प्ले बटन का ब्लैकपिंक ने अपने चैनल पे एक टीजर भी रिलीज किया। लेट्स चेक इट आउट। तो गाइस दिस मींस उनको 50 मिलियन प्ले बटन मिल चुका है बट उन्होंने ऑफिशियली शोकेस नहीं किया है। जैसे ही वो इसे शोकेस करेंगे आई लेट यू नो गाइस। चलिए नेक्स्ट स्टोरी पे चलते हैं। फ्रेंड्स मैं बात करने वाला हूँ जर्मन वियतनामीज यूट्यूब रैपर ब्रिटन्या कर्मा के बारे में। सो उनको कोविड-19 हो गया था एंड उनको हॉस्पिटलाइज कराया गया था बिकॉज शी वाज इन रियली बैड कंडीशन एंड रिसेंटली उनकी कोविड-19 की वजह से डेथ हो गई। सो या मे हर सोल रेस्ट इन पीस। चलिए नेक्स्ट स्टोरी पे चलते हैं। गाइस रिसेंटली एक बंदा इंस्टाग्राम पे हिंदुस्तानी भाव के नाम से फेक प्रोफाइल बना के लोगों से पैसे ऐंठ रहा था। सो उसी को एक्सपोज करते हुए हिंदुस्तानी भाव आज अपने इंस्टा पे लाइव आए थे एंड उन्होंने क्या कहा चलिए देख लेते हैं। ये उसका आईडी है, ये उसका आईडी है, जितना हो सके इसको रिपोर्ट करो क्योंकि ये मेरे नाम से लोगों से पैसे ले रहा है, जिसका मेरे पास स्क्रीनशॉट और सब, और जिसने भी ये फेक आईडी बनाया ना उसको बता रहा हूं, ये भोसड़ी के अपनी गांड मत मरा, लोगों को बेवकूफ मत बना। हाँ यही गलती एक ने किया था बहुत टाइम पहला, उसके गांड में डाला था बम्बू मैंने।
लेट्स कम टू नेक्स्ट न्यूज गाइस। मैं बात करने वाला हूँ KSI के बारे में। सो फाइनली KSI ने जेक पॉल वर्सेस नेट रॉबिन्सन के बॉक्सिंग मैच के ऊपर अपने चैनल पे एक रिएक्शन वीडियो अपलोड किया है। सो इसके ऊपर उन्होंने क्या कहा, चलिए देख लेते हैं। Funny people saying I don't train, man. I'm training. Right, relax. I've got this. I know what I need to do to be Jake. After seeing how he took care of Nate, I know where his weaknesses are. So it's exciting. Yeah, like I've said in many interviews, I'm in no rush. I'm gonna wait till we can have thousands of people in the stadium to watch me knock you out. I'm gonna wait to finish all my tours next year, finish all my festivals next year, release my album next year. I'm gonna wait till all of that is done, and then, because unlike you, Jake, I've actually got other shit going on besides, boxing. But don't worry, Jake, you will get your piece, okay? You will get your सो गाइज इस रिएक्शन वीडियो से एक चीज़ तो क्लियर हो गई है कि KSI वर्सेस जेक पॉल का बॉक्सिंग मैच डेफिनेटली होगा, बट इट विल टेक अ लॉन्ग टाइम टू हैपन, मे बी इन 2021। चलिए नेक्स्ट स्टोरी पे चलते हैं गाइज। बाहुबली स्टार राणा डागुबती ने 6 अक्टूबर को अपना न्यू यूट्यूब चैनल साउथ बे लाइव स्टार्ट किया था। सो राणा डागुबती एंड भुवन बम का एक एनिमेशन कोलैब आने वाला है एंड साउथ बे .live ने इसका एक टीजर भी रिलीज किया। लेट्स चेक इट आउट। महान आदमी थे, इतने महान थे कि उन्होंने कभी शादी नहीं की, कभी भी जिंदगी में शादी नहीं की। Oh, I thought he was your mama. What a man. Attention everybody, నేనొస్తున్నా బీరెడి, నేనే మహారాజు, నా చుట్టూ క్యూ కట్టండి, చెయ్యెత్తి చేయి కొట్టండి, నాదే ప్రతిరోజు। सो गाइस जैसे ये कोलैब वीडियो आएगी आई विल लेट यू नो गाइस। चलिए नेक्स्ट स्टोरी पे चलते हैं फ्रेंड्स। मैंने येस्टरडे की न्यूज़ में कवर किया था कि राउंड 2 हेल के मेंबर नाजिम अहमद का न्यू सॉन्ग आने वाला है। सो आज उन्होंने सॉन्ग का टाइटल एंड पोस्टर भी रिलीज किया है एंड आप लोग देख सकते हैं सॉन्ग का टाइटल है जवाब दो, कमिंग सून SUHX नाजिम अहमद। चलिए गाइस अब आज के अचीवर्स से मिल लेते हैं। मिस्टर बीस्ट के 47 मिलियन सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो चुके हैं। WWE के 70 मिलियन सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो चुके हैं। रिमी टोमी ने अचीव कर लिया है अपना सिल्वर प्ले बटन। अंदारती को भी मिल चुका उनका सिल्वर प्ले बटन एंड फाइनली इलेक्ट्रिकल तेलुगु ने भी अचीव कर लिया है अपना सिल्वर प्ले बटन। हार्टी कांग्रेचुलेशंस टू ऑल ऑफ देम गाइस। जो मुझे न्यूज़ भेजना चाहते हैं फर्स्ट लिंक इन द डिस्क्रिप्शन एंड जो मुझे पहले न्यूज़ भेजेगा उसे मेरे डिस्क्रिप्शन में क्रेडिट्स भी मिल सकते हैं। सो गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए एंड ऐसी डेली अपडेटेड यूट्यूब न्यूज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। थैंक यू।